तो दोस्तों अगर आप अपने लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप के कीबोर्ड को, जो कि नो मैटर चिकलेट हो, मेम्ब्रेन हो, सीजर हो, किसी टाइप का भी कीबोर्ड हो, उससे इस टाइप की मैकेनिकल आवाजें निकालना चाहते हैं या फिर उसके कीज को प्रेस करके आप इस तरह की डिफरेंट टाइप्स की मैकेनिकल कीज की साउंड निकलवाना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को जरूर एंड तक देखना, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको इस चीज को करने के तरीके के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसे करना बहुत ही ईजी है और इसके लिए आपको मनी स्पेंड करने की कोई जरूरत नहीं है। आप इसे फ्री में ही इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से एक सॉफ्टवेयर को डाउनलोड और इंस्टॉल करना है आपके सिस्टम में, जिसका नाम है मैक वाइब्स। तो ये एक फ्रीवेयर है, अगर आप चाहो तो इन्हें डोनेट भी कर सकते हो। इसके अंदर आपको इनबिल्ट ही बहुत टाइप की कैप्स मिल जाएंगे, जैसे कि चेरी एमएक्स ब्लैक का एबीएस एंड पीबीटी की कैप्स एंड चेरी एमएक्स ब्लू ब्राउन रेड, इन तीनों का भी बहुत एबीसी एंड पीबीटी की कैप्स मिल जाएंगे। और इसके साथ ही साथ आपको इजी ऑडियो, इजी क्रिस्टल पर्पल, इन सब का भी ऑप्शन मिल जाता है। और अगर आपको ज्यादा टैक्टाइल एंड क्लिकी फीडबैक चाहिए तो आप चेरी एमएक्स ब्लू का पीबीटी की कैप को यूज कर सकते हो। और अगर आपको एकदम लिनियर सॉलिड स्क्रीन टाइप का साउंड फीडबैक चाहिए तो आप चेरी एमएक्स रेड का पीबीटी की कैप्स को यूज कर सकते हो। इवन अगर आप चाहो तो अपने मुताबिक भी इसमें वेबसाइट से डाउनलोड करके या फिर खुद बना के भी साउंड्स को इंपोर्ट कर सकते हो, आपका कस्टम प्रोफाइल बना सकते हो। और अगर आप टास्क बार में इसका जो आइकन मिलता है उस पर राइट क्लिक करते हो तो आपको कुछ ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि फर्स्ट में आपको मैक वाइब्स मिलेंगे, जिससे कि आप इस एप्लीकेशन को रीलॉन्च कर सकते हो। देन उसके बाद आपको कीज को एडिट करने की ऑप्शन मिल जाती है। देन कस्टम फोल्डर का, जहाँ पे आप इसके लिए कस्टम साउंड ऐड कर सकते हो। देन आपको इसे म्यूट करने की ऑप्शन मिल जाती है एंड आपको यहाँ पे कंट्रोल मिल जाता है कि आप इसे अपने सिस्टम के स्टार्टअप से स्टार्ट करना चाहते हो या फिर मैनुअली स्टार्ट करना चाहते हो इसका। देन आपको इसे क्विट करने की भी ऑप्शन मिल जाती है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये ज्यादा रैम भी कंज्यूम नहीं करता है। ओवरऑल ये ठीक ठाक एप्लीकेशन है। तो बस ये था इस वीडियो में। अगर वीडियो को पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।